तीन बातें किसी को नसीब हो गई उसको ईमान का जायका नसीब हो गया ईमान की चाशनी वो महसूस करता है सलास मनकुन नफ़ी ही तीन बातें हैं जिनका तालक़ इंसान की फितरत के साथ है मोहब्बत और नफ़रत के साथ है इंसानी ख्वाहिशात के साथ है इंसान जो दिल में लगाव महसूस करता है उसी के साथ है उनमें से पहली बात अकूल अल्लाह रसूल हो अहबिम से वाह हो अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा इंसान के अंदर अगर आ जाए तो वो ईमान का ज़ायका और ईमान की चाशनी उसको नसीब होगी कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत दुनिया की हर चीज़ से बढ़कर उसके दिल में हो अम्माए शाह सिद्दीक रजील्ल्ला तरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्हस हमारे दरमियान बैठे होते आपस में बात बातचीत हो रही होती गप लगा रहे होते जैसे ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कानों में आजान की आवाज़ पड़ती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे उठ के हमारे दरम्यान से चले जाते गोया हमें पहचानते ही नहीं यानी ऐसी कैफियत तारी हो जाती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर इसी तरह हज़रत फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला तन एक मरतबा आप वसल्लम से फरमाते हैं या रसूल अल्लाह मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ बहुत ज्यादा मोहब्बत करता हूँ पूछा उमर कितनी मोहब्बत करते हो फरमाया रसोल्ला बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ लेकिन मुझे अपनी जान से ज़्यादा मोहब्बत है अपने माल से अपनी औलाद से उनसे भी मैं मोहब्बत करता हूँ अपनी जान से भी मोहब्बत करता हूँ अपनी औलाद से अपने माल से अपने घर से बीवी बच्चों से भी मोहब्बत करता हूँ फरमाया उमर तूने ईमान की तकमील को नहीं पाया पूछा या रसूल ईमान की तकमील क्या है फरमाया उमर दुनिया की हर चीज़ से हती कि अपनी जान से भी बढ़ कर जब तक अल्लाग और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत नहीं करेगा ईमान की तकमील को नहीं पहुँचेगा हजर फारूक आज़म रसल्ला तुम फरमाने लगे सदक था यार अभी वम या रसूल मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान या रसूल वसल्लम मैं आपसे अपनी जान से अपने माल से अपनी औलाद से अपने बीवी बच्चों से दुनिया की हर चीज़ से बढ़कर मोहब्बत करता है फर्मा फदस तक मैं ले ली ईमान उमर तो ईमान की तकमील को पा लिया तो पहली चीज़ कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत, अपनी जान से अपने माल से अपनी औलाद से अपने बीवी बच्चों से अपने घर वालों से अपने रिश्तेदार वकारद से बढ़ अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत हो दुनिया की हर चीज़ से बढ़ जिसको अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत नसीब हो गई उसने ईमान का जायका चख लिया ईमान की चाशनी उसको नसीब हो जाएगी दूसरी चीज जिसमें हमें भी शामिल किया गया है हमारी माशरत को हमारे माशरे को हमारी फितरत को और वो हो ही नहीं सकता कि जो इंसान की फितरत में जो चीज हो इस्लाम उसको टच ना करता होब्बल कि जिससे भी मोहब्बत करनी है करो जिससे भी ताल्लुक रखना है रखो हर एक से मोहब्बत करो हर एक से ताल्लुक रखो अपने घर वालों से अपनी जान से अपने मालूमता से अपने इर्द गिर्द के लोगों से हर एक से मोहब्बत कर रखो लेकिन मोहब्बत का जो रुख है उसको तब्दील कर दो हैयत को तब्दील कर दो लाबू इन जिससे भी मोहब्बत करनी है अल्लाह के लिए मोहब्बत करो मैं अफजल्लामान में सबसे चोटी का अमल यह है अफजल तरीन अमल यह है कि मोहब्बत भी अल्लाह के लिए हो भी अल्लाह के लिए हो नफरत अल्लाह के लिए मोहब्बत अल्लाह के लिए जिससे मोहब्बत हो अल्लाह की रजा के लिए मोहब्बत हो जिससे नफरत हो अल्लाह की रजा के लिए नफरत हो तो ये अपना अपनी जहन को तब्दील कर दे इंसान कि अल्लाह के लिए मोहब्बत करने वाला बन जाए अल्लाह के लिए छोड़ने वाला बन जाए नफरत करने वाला बन जाए रोए ईमान के जायके को ईमान की चाशनी को, को ये चख लेगा नसीब हो जाएगी इसको तीसरा इसका ताल्लुक भी कशिश के साथ है मोहब्बत के साथ है और चाहतों के साथ है प्रवाह आयुकुर, कमा कमाुक रिहा नार क्या आदमी कुफर में जाने को ऐसे ही नापसंद करे अपने लिए जैसे अपने आप को आग में डालने के लिए नापसंद करता है क्या आदमी ये बहुत ज़्यादा नापसंद करता है और इस चीज़ से बहुत दूर भागता है कि वो आग के अंदर अपने आप को गिरा दे आग के अंदर गिरने से इंसान जिस तरह अपने आप को बचाता है इसी तरह कुफर से अपने आप को बचाए और कुफर उसके नज़दीक इतना नापसंदीदा हो कि दुनिया की हर ना पसंदीदा चीज़ से नापसंदीदा चीज उसके नज़दीक कुफर हो कि वो कुफर के अंदर वापस चला जाए कुफर के अंदर लौट जाए कुफर कुफर के अंदर चला जाए वो इतना ही नापसंद समझे अपने लिए कुफर को जितना अपने आप को आग के अंदर डालना नापसंद समझता है ये तीन चीजें तीन बातें जिनका ताल्लुक इंसानी फितरत के साथ है इंसानी ख्वाहिशात के साथ भी है ये तीन चीजें अगर इंसान को नसीब हो जाएं, ये तीन चीजें मिल जाएं, तो ईमान का जायका इंसान चख लेता है ईमान की चाशनी इंसान को नसीब हो जाती है ईमान की लज्जत इंसान को महसूस होने लगती है और ये तीनों चीजें हमारे अंदर आ जाए तो हम दुनिया और आखरत दोनों जहानों में कामयाब हो जाए अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत दुनिया की हर हाँ चीज़ से बढ़कर दुनिया में जिससे भी मोहब्बत करें अल्लाह और अल्लाह के लिए करें जिससे बुग्ज़ रखें अल्लाह के लिए रखें और कुफर में जाने को इतना ही नापसंद समझें जितना अपने आप को आग में डालने को ना पसंद नापसंद समझते हैं